तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि बचपन से ही बहुत ज़्यादा बड़ा टर्मिनेटर का फ़ैन रहा हूँ और ये बॉडी वॉडी जो बनाई है वो टर्मिनेटर से ही कहीं ना कहीं इंस्पायर्ड है एंड व्हाट्स अप ब्रो. अरे आ ना. I think I'm excited because he's super excited for Terminator. So yeah, we are looking forward to the movie. मेरा favorite character as usual Arnold है, Arnold G है, और क्योंकि I think उन्होंने बहुत कुछ सिखाया हमें. बॉडी बिल्डिंग जो हम लोग बहुत ज़्यादा पैशनेटली करते हैं वो काइंड ऑफ उन्होंने ही लोगों को इंस्पायर किया एंड तो आई थिंक मेरे वो बचपन से ही फेवरेट और रोल मॉडल रहे. आई थिंक अनिल सेम. आई विल गो विद द सेम आंसर. ही इज द बेस्ट. थैंक यू सो मच. थैंक यू गाइस. एक्साइटेड हो तो भाई देख के बड़े हुए हैं. So obviously this is something new, old and new, and I think this would be the last Terminator which would have Arnold in it. I have a feeling, I have a very strong feeling. So this should be a special one, and I'm looking forward to seeing it. Arnold and Sarah Connor. The one who plays Sarah Connor, she's amazing. Or I think meri sabse zyada favorite Terminator movie first wali rahi. First one was amazing yaar. Two was Judgment Day, you're right, but the first one was amazing because that set it up. मतलब इनकी तरह नहीं बन सकती, ये अलग लेवल पे हैं. लेकिन आई थिंक बीइंग इन दिस इंडस्ट्री हम लोग सब कोशिश करते रहते हैं टू स्टे फिट एंड आई थिंक देयर इज नोबडी एल्स बेटर देन आर्नल्ड. इनफैक्ट जस्ट रिसेंटली मैं आर्नल्ड का इंटरव्यू पढ़ रहा था तो ही इज टर्न्ड वेजिटेरियन विच इज़ अमेजिंग टू नो इन दिस डे एंड एज. हम लोग सोचते हैं कि सिर्फ नॉनवेज खाने से बॉडी बनती है एंड टू सी आर्नल्ड श्वार्ज़नेगर चेंज टर्न इनटू अ वेजिटेरियन इज आई थिंक क्वाइट इंस्पायरिंग. सो दैट्स वन थिंग आई लुक अप टू इट एंड या सो वी ट्राई टू फॉलो नॉट किलिंग एनिमल्स. ऑलराइट थैंक यू. या Well, I'm very excited actually. I've been following the entire series, the Judgment Day, then Salvation, Genesis, now Dark, Fate. So yeah, I'm pretty excited and I'm a big fan of Arnold, so is she. Yeah. What do you want to say? I think we've all grown up seeing Terminator and we have all grown up seeing Arnold. Yeah. And so I think it's amazing that we are going to see him after like a really long time. And I think James Cameron does a great job. So. I love his cinema, like whatever films he has made, be it Titanic, Avatar, Terminator, I think it's just phenomenal. Yeah. it depends on the script again. As long as it's a very intriguing script, you are willing to do, you know, it's a meaty role. Any character is fine. Doesn't matter if you're a lead or if you're a supporting cast, but the script has to be, you know, intriguing and the character has to be meaty for you to just, you know, do something. Thank you. Thank you. Okay.
this has been my childhood favorite movie. Judgment Day 2 was my favorite Terminator. So yeah, it's a long time coming because I didn't enjoy the earlier ones before this, to be very frank. And because this Terminator, the Dark Fate thing, is taking up from where Judgment Day ended. So that's why I've been waiting quite long for this one. I'm a huge Arnold fan, huge Arnold fan. And see, मैंने पति भी वैसा ही choose किया है, bodybuilder type. But all the more reason is because I guess this is more feminist. So I am more excited because for the first time Terminator series में we are only going to see all the females. So it's like awesome. And even Linda Hamilton is back in the role. So I mean, it's amazing. And to watch it before the people watch. I'm really happy and I'm really looking forward like to it. Like, this is the epitome. She coming back is like, wow. Yeah. Kaam mauka mile Bollywood. Hollywood. Hollywood. I am a diehard Arnold fan. Aur jab main chota tha, in my room I used to have Commando poster. Then I used to have Schwarzenegger standing with a double barrel gun. So I love Schwarzenegger and I think this would be my role. I'll be back. Okay, so my favorite actress at the moment is Jennifer Lawrence and she did a movie called Silver Lining Playbook. So I would love to do that character, which is a little whacked out. Thank you. Thank you. ये तो मतलब आर्नोल्ड श्वार्ज़नेगर की टर्मिनेटर तो हम सब ने बचपन से देखी है एंड इट्स रियली एक्साइटिंग टू सी टर्मिनेटर बैक एंड आफ्टर सो मेनी इयर्स लाइक हमने देखा श्वार्ज़नेगर ने एक्टिंग छोड़ी फिर पॉलिटिक्स में गए गवर्नर बने एंड नाउ ही इज बैक डूइंग व्हाट ही इज बेस्ट एट सो इट्स रियली एक्साइटिंग बहुत मज़ा आएगा ये पिक्चर देखने में बहुत मज़ा आया इट वॉज रियली फन सो लेट्स सी हाउ इट कम्स टू बी आई थिंक इन हैंगओवर द थ्री गाइज वो फिल्म बड़ी मस्ती वाली है और वो फिल्म अगर उसको ऑफिशियली रीमेक किया जाए तो काफ़ी मज़ेदार होगी बिकॉज हमारे इंडिया में लोग दारू पी के कितने मस्ती करते हैं कितना फन करते हैं वो हम इंडियंस को ही ज़्यादा पता है तो उसको अगर इंडियनाइज किया जाए तो हैंगओवर बहुत अच्छी फिल्म बन सकती है इंडियन मूवीज़ के हिसाब से और उसका कोई भी किरदार बड़ा मज़ेदार होगा करने में वायलेंस किसी भी फॉर्म में गलत है वायलेंस नहीं होना चाहिए लेकिन वहाँ पे सिचुएशंस ऐसी हो जाती हैं कि लोग ओवर एक्साइटेड हो जाते हैं अंडर प्रेशर होते हैं और वो ऐसी कुछ चीज़ें कर देते हैं बोल देते हैं जिसके बाद में उन्हें रिग्रेट होता है बट इट्स वेरी एक्साइटिंग टू सी और अभी एक मेरी दोस्त ऑलरेडी है अंदर रश्मि हु इज़ डूइंग वेरी वेल अब मेरे एक और दोस्त जा रहे थे तहसीन पूना वाला सो आई एम वेरी हैप्पी फॉर हिम कुछ लोग बाहर आएंगे कुछ लोग नए लोग अंदर जाएंगे तो काफ़ी मज़ा आएगा मेरे ख्याल से जैसा हम सुन रहे हैं कि आधे लोग आउट हो जाएंगे तो आई थिंक रश्मि सिद्धार्थ पारस सना दे विल डेफिनेटली स्टे और तहसीन भी अंदर जा रहे हैं तो आई थिंक कुछ नई एनर्जीज कुछ पुरानी एनर्जीज तो मज़ा आएगा ये शो को ज़रूर कंटिन्यू करेंगे लोग देखना थैंक यू
सॉरी एक सेकंड मिलवा कैसे हो भाई बस बढ़िया कैसे हो आप हेलो हाय वेल टर्मिनेटर एक ऐसी फ्रेंचाइजी है जो बहुत सालों से देखता आ रहा हूँ बचपन से देखता आ रहा हूँ एंड आई थिंक इवन व्हेन द फर्स्ट टर्मिनेटर केम आउट ऑफकोर्स हम लोग तो बहुत छोटे थे लेकिन आई थिंक वो सबसे पहले एक आई ओपनर एक हॉलीवुड फिल्म थी हमारे लिए भी एंड ऑफकोर्स शी सीन इट आई हैव सीन इट और करीबन 5 मूवीज़ बन चुकी हैं सिंस इट स्टार्टेड आई थिंक इन 1984 से अब तक एंड अब शायद ये 6th मूवी के साथ सब कुछ ख़त्म ही होने वाला है बट ऑफकोर्स जब भी जितनी भी मूवीज निकली हैं ओवर द ईयर्स हैव बीन वेरी इम्पैक्टफुल एंड आई बीन अ वेरी आर्डेंट फैन ऑफ आर्नल्ड सिंस द टाइम बिकॉज मैंने उनकी कमांडो मूवी मुझे बहुत अच्छी लगती थी और एंड इतने ज़्यादा लाइक ही हैज़ बीन माई आइकन बिकॉज मुझे याद है मैं गुजरात में एक गुजराती फैमिली सामने रहती थी उनके घर जाके मैं उनकी मूवीज़ देखता था एंड पहले चार्ली चैपलिन उस कैसेट में होती थी और उसके बाद कमांडो मूवी आती थी उनकी सो सिंस देन आर्नल्ड हैज़ ऑलवेज बीन माई फेवरेट एंड टुडे टू सी हिम अगेन इट्स लाइक आई कैन इवन एक्सप्रेस इट इट्स लाइक अमेजिंग टू स्टिल वॉच हिम ऑन स्क्रीन आफ्टर 25 ईयर्स ऑल्सो द फर्स्ट टर्मिनेटर एक्साइटमेंट तो मुझे बहुत ज़्यादा है स्पेशली करण इतने ज़्यादा एक्साइटेड हैं तो मेरी एक्साइटमेंट इसलिए डबल हो गई है आई थिंक ये एक ऐसा टॉपिक है जो करण मुझसे ज़्यादा एक्साइटेडली बात करते हैं हमेशा मूवीज हॉलीवुड फिल्म इज़ लाइक एन इंसाइक्लोपीडिया ऑफ हॉलीवुड फिल्म एंड लाइक ही सेड 1984 से ये चला आ रहा है मुझे एक बहुत ही प्रोमिनेंट शॉट याद है इस मूवी से जहाँ पर वो भाग रहे होते हैं और सब कुछ डिस्ट्रॉय हो गया होता है यू नो ही इज कैरिंग दिस लिटिल बेबी इन द बॉटल रिमेंबर लाइक दैट होल टेस्ट ट्यूब बेबी थिंग दैट वाज लाइक द फर्स्ट टाइम लिटरली दैट वाज लाइक अ बेबी इन द टेस्ट ट्यूब आई थिंक वो एक प्रोमिनेंट सा छाप छोड़ गया मेरे मन में तो अब देखते हैं आगे क्या है बट इट्स अमेजिंग टू बी अ पार्ट ऑफ सच अ लेजेंड सर इन्होंने जो बॉडी बनाई है ये तो मिस्टर यूएसए रह चुके हैं सब कर चुके हैं आई थिंक ही एंड सिल्वेस्टर विल लाइक मतलब इनकी बॉडीज देख के ऐसा लगता था कि हे भगवान इन्होंने कैसे बनाई ये बॉडी बट ऑफकोर्स बहुत मेहनत लगती है इट्स नॉट ईजी एंड हर एक के फेस पे भी एक अलग बॉडी सूट करती है ऐसा नहीं है कि अगर उनकी तरह बॉडी बना के आज मैं खड़ा हो जाऊँ तो मेरे फेस पे सूट करेगा शायद ना करे बट आई थिंक दे हैव कैरीड इट ऑफ वेरी वेल एंड हैट्स ऑफ टू देयर एफर्ट यस हाँ जी हमें बिल्कुल कुछ आइडिया नहीं यार मैं बिग बॉस सच्ची नहीं टू वेरी ऑनेस्ट आई एम नॉट फॉलोइंग बिग बॉस राइट नाउ सो आई हैव नो क्लू एंड नीदर डज शी आई डोंट नो इफ शी कैन बी नॉट बिकॉज हम लोग नहीं देख रहे बिल्कुल बिग बॉस एंड जितना थोड़ा बहुत सुना था बीच में कुछ बैन का हुआ था एंड एवरीथिंग इज व्हाट आप लोगों के थ्रू ही पता चला था बट अदरवाइज सॉरी वी आर नॉट वॉचिंग इट Thank you. से टर्मिनेटर फैन है सब है आप भी होंगे हम तो सब हैं तो एक तो आई विल बी बैक और बेसिकली वही और तब से बैक हो ही रहा है इनका तो कैसे मेंटेन किया इन अपने आप को कमेंडेबल टर्मिनेटर 1 से जो पहली जेम्स कैमरन ने बनाई थी तब से लेकर और इनफैक्ट फर्स्ट टर्मिनेटर में विलन थे आनंद श्वार्ज़नेगर विलन थे लेकिन तब से फिर सेकेंड थर्ड तो बहुत फनी सी थी बहुत माइंड ब्लोइंगली फनी थी ये अभी देखते हैं आपने टेलीविजन का ये एक्चुअली सीखने की बात नहीं होती
सीखने की बात नहीं होती, ये टेलीविजन या हमारे मूवी वालों को क्या सीखना चाहिए ये तो हम क्वेश्चन ही डजंट मेक सेंस, क्योंकि इन लोगों का जो मार्केट है वो पूरी दुनिया है, तो इनका बजट कुछ भी हो सकता है। हम लोगों का मार्केट जो है वो हिंदी है, वो उतना बड़ा नहीं है जितना इनका है, तो उतने बजट हमारे नहीं हो सकते। बहुत एक्साइटेड होते हैं, ये वन ऑफ द फेवरेट फिल्म्स है एंड लुकिंग फॉरवर्ड अभी जाके मूवी देखने के लिए। सर आर्नोल्ड श्वार्ज़नेगर आई थिंक हर बंदे का वही है, आई थिंक ही इज द वन हम लोग वेट करते हैं उनके डायलॉग्स। आई थिंक कितनी बार सबने आल बी बैक, हास्ता ला वीस्ता ये सब लाइन्स यूज करी हैं, आई थिंक छोटे छोटे डायलॉग लेकिन इतने पॉपुलर हुए हैं, सो आई थिंक वो कैरेक्टर जो है वेट करते हैं उनको देखने। यार इच्छा तो बहुत होती है, बनती नहीं है वैसी, तो कोशिश हर बंदा करता है बट आई थिंक वो उन्हीं पे सूट करती है, बहुत अच्छे लगते हैं। हाँ बस यार अब यार अभी कल शूट कर रहा हूँ और चंकी पांडे जी आ रहे हैं, अनन्या पांडे आ रही हैं और नवाजुद्दीन आ रहे हैं, और नवाजुद्दीन एक बहुत ही अलग रूप में दिखने वाले हैं बिकॉज उनके साथ जो मैंने तैयारी करी है वो बहुत कमाल है, बड़ा मज़ा आ रहा है। हाँ यार सी ऑनेस्टली मैं कभी टीआरपी में पढ़ता नहीं हूँ यार, बिकॉज कंटेंट जो है उसका मैं ध्यान रखता हूँ, और अभी तक जितने भी लोग मिले हैं, इंडस्ट्री के दोस्त मिले हैं, सब ने बहुत पसंद किया है शो, डिफरेंट कॉन्सेप्ट है, गेम शो है, और जो भी आ रहा है बहुत इन्जॉय कर रहा है शो, खेलने में मज़ा आ रहा है सबको, और मेरे सेट पर ही खड़े होकर फ़ोन करते हैं अपने दूसरे दोस्त को, यार मनीष के शो पर डेफिनेटली आना है, तो वो अच्छी बात है यार, वो पॉजिटिव बात है। हाँ जी जी यार अच्छा लगता है मुझे तो, जितना काम हो उतना अच्छा लगता है मुझे, आई लव वर्किंग, और मेरे ख्याल बच्चन साहब से ज़्यादा बिजी कोई भी नहीं है, तो आई थिंक उनको देख देख के बड़ा कुछ सीखते हैं, उनसे इंस्पायर होते हैं और लगे रहते हैं। हाँ यार ऑलरेडी शूट हो चुका है और मैं सुबह 5 बजे आया हूँ शूटिंग से, और विनर घोषित हो गया तो आपको पता ही है, मैं अपने मुंह से तो बोल नहीं सकता, पर मुझे बिल्कुल भी नहीं पता, मैं आई हैव नो आइडिया मैन, आपको देखना पड़ेगा। यार हमें कॉन्ट्रेक्चुअली कुछ चीज़ें होती हैं वो मैं तो अपने मुंह से नहीं बोलूँगा, बट हाँ बहुत अच्छा फिनाले शूट हुआ है एंड बहुत बहुत मज़ा आया है एंड सीज़न बहुत धमाकेदार रहा, हैड अ ग्रेट टाइम। सलमान सर ने कुछ बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन भेजे हैं, वो आप देखेंगे उसमें, उन्होंने खास तौर पे कुछ बड़ा स्पेशल रिकॉर्ड किया हमारे एपिसोड के लिए, तो वो भी पार्ट हैं ऑब्वियसली, यार प्रोड्यूसर साहब हैं तो आना तो बनता है ना, और उनका तो स्वागत हम दिल खोल के करते हैं। सबके यार आई थिंक ऑनेस्टली हमारे टॉप 5 जो थे सबने बड़ी मेहनत करी है एंड एक्चुअली नॉन डांसर से डांसर्स बनते हमने उन्हें देखा है। अगर आप प्रिंस की भी बात करो, कोई बहुत अच्छा डांसर नहीं है, पंजाबी भाई है मेरा, और बिल्कुल ही आप अगर रोहित को देखें, रोहित तो इंडस्ट्री का भी नहीं है, बहुत से ऐसे थे जिन्होंने बहुत बहुत इम्प्रूवमेंट दिखाई और बहुत मज़ा आया। थैंक्स अ लॉट यार, थैंक यू गाइस। अच्छा एक्चुअली टेकन आउट टाइम फ्रॉम माई शूट और वहाँ पर मैंने कॉल टाइम छोड़ के इधर आया हूँ ये मूवी देखने के लिए।
I'm a fan of Terminator series, yaar, and I wanted to watch it first day, first show. But then I got the invite for the premiere. I said, "Yahan to jana hi hai, banta hai bas." Yes, yes, yes. I'm very happy that. Yaar, मैं तो यही कहना चाहूँगा कि शो की TRP और बढ़ते रहे. Although we are number 2 on Star Plus as of last week, and I just hope that we keep growing in numbers and we become number 1. यार फॉर एन एक्टर इट्स वेरी डिफिकल्ट. ये वाला शो मेरे लिए बहुत डिफिकल्ट था क्योंकि मेरे सामने से मुझे इमेजिन करना है. रियल में तो मैं कुछ कर नहीं रहा था, सो इमेजिनेशन ही थी. एंड एडिट होके जब सामने देखते हैं तो समझ में आता है यार इतना अच्छा शूट हुआ है. ब्रिलियंटली शॉट. इन जनरल सबसे बहुत अच्छा रिएक्शन मिला है, नॉट जस्ट बच्चे, सबको बहुत पसंद आ रहा है. मेरे मॉम डैड को बहुत पसंद आ रहा है और हमारे आस पड़ोस के जो रिलेटिव हैं उन सबको बहुत पसंद आ रहा है. तो सबको बहुत अच्छा लग रहा है. आई एम रियली हैप्पी. अरे शी इज़ अ फैंटास्टिक गर्ल यार, मतलब वो इतना हंसती है, इतनी खुश रहती है. आई एम सो हैप्पी कि आई एम वर्किंग विद हर. ब्रिलियंट को एक्टर टू वर्क विद. थैंक यू, थैंक यू सो मच. सबसे बड़ा फैन है देखो, एक ही चीज ज़हन में आती है, दे आई विल बी बैक एंड एक्चुअली आई विल बी बैक सून इवन ऑन टेलीविजन. बहुत यार मुझे यहाँ पर बुलाया है और मेरी बंदूक नहीं दिखाई दे रही है. मैं यहाँ पर विक्टिम भी लेकर आया हूँ. हाँ सच में, वेयर इज इट? बहुत जल्द, मतलब इतनी बड़ी तो बॉडी आई डोंट थिंक सो, बट मिस्टर ओलंपिया है, मैं इतना नहीं बन पाऊंगा. मेरा तो एक और दो. जब ये विलेन थे वन में तब मजा आया, और सेकंड में जब हीरो बने तब मजा आया. सो आई ऑल्सो आइडेंटिफाई ना, क्योंकि अब मैं आई थिंक चश्मा निकालता हूँ. अरे यार कुछ दिखाई नहीं दे रहा है मुझे. बहुत सारे लोग हैं सीरियसली, बहुत ज़्यादा लाइक. क्योंकि मैं भी इसमें बिलीव करता हूँ इन टर्म्स ऑफ कि आप हीरो भी बन सकते हो, आप विलन भी बन सकते हो, बस आपके किरदार को वो सूट होना चाहिए. और आर्नोल्ड स्क्वार्ज़नेगर को बहुत सही सूट करते हैं. सीरियसली तब से फैंस हैं जब पहला टर्मिनेटर आया था. So this movie we had to put the babies to sleep early, the bhag bhag ke aage we had to come. So aapka favorite pose bhi hai na kuch jo aap aise ye mera sweetie kisi ke mic gir gaya my dear, ye hai my favorite pose. शार्प शूट है, शार्प शूट है. चलिए शुरू हो गई है पिक्चर. सब दिखावा, सब दिखावा है. पॉजिटिविटी नाम की कोई चीज नहीं होती है. नेगेटिव ही जितना आप कुछ भी कह रहे हो नॉनसेंस. ऑनेस्टली लेकिन आजकल पता है क्या, हम दोनों सच में बहुत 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 बिलीव करते हैं क्योंकि हमारे आसपास या हमारे नहीं सबके आसपास इतनी नेगेटिविटी छा गई है ना, मतलब लोगों का वैसे ही हो गया कि डाउट करने लगे हमेशा. तो नहीं कहा, मतलब
ब्लड नेगेटिव हो सकता है पर आई एम श्योर ये बी पॉजिटिव है. इनफैक्ट ऑन द कॉन्ट्ररी हमारा खून भी बी पॉजिटिव है. दैट्स अ वेरी फनी, बहुत ही आयरोनिक है. ओह या दैट्स ट्रू, बट वी आर बी पॉजिटिव. इसलिए मैं बोल रहा हूं कि बॉस में इतनी नेगेटिव हो रही है, फाइट हो रहा है. हां यार, मैं किसी एक पर मैं उंगली नहीं उठाऊंगा. मैं यही कहना चाहूंगा कि एक्चुअली ये वाला सीजन बहुत खराब है. मतलब मुझे सच में ऐसा मन कर रहा है कि मैं बंद कर दूं टीवी, मुझे देखना नहीं है. जेन्युइनली मैं आपको बता रहा हूं, यू नो, बिकॉज इट इज सो मच ऑफ फॉरगेट नेगेटिविटी. दिस कोई इज्जत ही नहीं है एक दूसरे की. आई थिंक सबको हलचल हुई कि हमें इस हफ्ते बाहर नहीं जाना, या तो फाइट करो या तो फ्लर्ट करो, शो में रहना है. शो में रहने के चक्कर में वो अपनी असलियत नहीं दिखा रहे. देयर बीइंग पीपल दैट वी डोंट नो. हम देखते हैं कौन है ये लोग, हम ये साइड इनकी कभी देखी नहीं है. सो इट्स डिसअपॉइंटिंग टू वॉच. मैं भी बहुत शॉक्ड हूं मेरे दोस्त शुक्ला और रश्मि को देखकर. सच में क्या आपको शेना लगती है फेक है, फ्लर्टिंग कर रही है शेना? यार तुम है ना बिग बॉस की बातें करो, यहाँ पे मानस स्क्वाड देखने को देखने आया है टर्मिनेटर. एक्चुअली वी डोंट नो हर, हम उनसे जानते नहीं है, सो बोलना मुश्किल है. हम सेपरेटली करेंगे ये वाला इंटरव्यू. थैंक यू गाइस. अरे ये तो फर्जी है ये क्या सर? हमने इंटरव्यू दिए क्या? छपने वाला यार, आपने हमें छाप दिया और हमें खुश होते. वाह यार इतने सारे माइक्स लोग ना, सच में हमें इंप्रेस करने के लिए इतना बड़ा पिरामिड बना दिया. बेबी ये बाहर का बिग बॉस है, बाहर का बिग सब दिखावा है, सब दिखावा. और Thank you guys.